ज़िंदगी के इस नहीं दौर में और इस नहीं रेस में बारह असूल यकीनी तौर पर काम करते हैं अगर आप इन्हें अपनी ज़िंदगी में लागू करना शुरू कर दें इन वीडियोस को बार बार देखें और अच्छी तरह सुनने की कोशिश करें और न सिर्फ समझने की कोशिश करें बल्कि इन्हें अपने रूह से महसूस करें इनको को मद्दनज़र रखते हुए जिंदगी को गुजारने की कोशिश करें और फिर सब कुछ ठीक हो जाएगा पहला आसूस जिंदगी यहाँ और अभी का लम्हा है आपने ये बात कई बार सुनी होगी लेकिन अब वक्त आ गया है कि ये एहसास हो कि सच है माजी पर अफसोस मत करो मुस्तबिल से मत डरो को महसूस करो और इसके हर सेकंड को पूरी आगाही के साथ जिए माजी ख़त्म हो चुका है मुस्तबिल अभी नहीं आया सिर्फ़ मौजूद वक्त है इसे महसूस करो इसकी तारीफ करो इसका शुक्र अदा करो और कुछ भी हकीकी नहीं है सिर्फ हकीकी यही है इस जिंदगी का सादा बस इसे सौ परसेंट जीना है जियो और मज़े करो जो कुछ आपके इर्द गिर्द होता है वो आपके लिए होता है ये पूरा खांसर्ट आपके लिए है तमाम मसाइल और जाहिर मुश्किल इसलिए हैं कि आप अपनी सलाहतों और अपनी ताकत को जानें तो इस लामा को ले लो और हरकत करो यहाँ हॉबी दूसरा हसूल कोई भी मनफी बात हमें उस वक्त तक मुतासर नहीं कर सकती जब तक कि हम इस पर यकीन न कर लें अगर आपको यकीन है कि काली बिल्ली बदकिस्मत है तो ऐसा ही होगा अगर आपको यकीन है कि किसी परिंदे ने आपकी गाड़ी पर पेशाब किया तो पैसे आएंगे तो ऐसा ही होगा ये हमारे ख्याल नहीं बल्कि इन ख्याल पर हमारा रद्दमल है जो हमें खुशी या तकलीफ का बायस बनाता है जब आप मुसलसल बुरी चीज़ों के बारे में सोचते हैं तो आप इन बुरी चीज़ों को अपनी तरफ मुतव करते हैं अगर आप अच्छी चीज़ों के बारे में सोचते हैं तो आप अच्छी चीज़ों को अपनी तरफ मुतव करते हैं जहाँ तो मरकूज़ है वहाँ नतीजा है अगर आप साइकिल चलाना चाहते हैं और गिरने से डरते हैं तो आप गिर जाएंगे अगर आप मोटरसाइकिल चलाते हैं और जहां आप जाना चाहते हैं वहां पहुंचने पर तो मरकूज़ करते हैं तो आप वहां पहुंच जाएं। आपको लगता है कि आप कामयाब होंगे या आपको लगता है कि आप कामयाब नहीं होंगे दोनों सूरतों में आप दुरुस्त हैं तीसरा हसूल कोई भी आपको गुस्से की सजा नहीं देगा गुस्सा आपकी सजा है कुछ भी करने से पहले पुरस्कुर दिमाग की हालत में आ जाए गुस्से या बेकाबू जज्बा की हालत में आप ऐसी गड़बड़ कर सकते हैं कि इसे साफ करने में आपको काफ़ी वक्त लगेगा गुस्से या गुस्से में बोलना या काम करना खुद को नुकसान पहुंचाना है लेकिन किसी भी सूरत आल में पुरस्कुर रहना बहुत कीमती है हर वक्त पुरस्कून जहनी हालत को बरकरार रखना सीखें और आपको इससे इस हुनर से बहुत फ़ायदा होगा जब आप गुस्से की हालत में बोलेंगे और इस पर हमल करेंगे और वो वक्त आएगा जब आपको इस पर ज़रूर पछतावा होगा मुसबत रहें अपनी वाइब्रेशन को बुलंद रखें चाहे कुछ भी हो असूल नंबर चार खुद एतमादी ये है कि आप अपने आप से कैसा सुलू करते हैं इस दुनिया को समझने के लिए अपने आप हाँ को समझना होगा आपको अपनी मर्ज़ी की ज़िंदगी गुजारने के लिए किसी की इजाज़त की ज़रूरत नहीं है आप अपने लिए सब कुछ तय कर सकते हैं बाज़ात हमें ऐसा लगता है कि हमें किसी दाना और मजबूत शख्स की ज़रूरत है जो हमें बताए कि आप एक कर सकते हैं लेकिन आप ख़ुद एक बाल दाना और मजबूत इंसान हैं अपने आप को इजाज़त दें कि आप जो भी करना चाहते हैं समझने की कोशिश करें कि आपने इस जिंदगी में तमाम रुकावटें अपने लिए खुद पैदा की है और वो सब सिर्फ आपके सर में है क्या आपको वाकई किसी चीज़ की ज़रूरत है या ये कि इनको अलविदा कहने का वक्त है खुद फैसला करें अभी पांचवा असूल पहला हालत फिर एक्शन अपनी मतलब चीज़ हासिल करने के लिए आपको पहले अंदरूनी तौर पर वो हालत हासिल करनी होगी जिसका आप इस वक्त तसवर करते हैं। जब आप जो चाहते हैं वो आपका हो जाता है अपने ख्याल और एहसास की निगरानी करें हाई वाइब्रेशंस को बरकरार रखें अपने आप को तोानाई ख़त्म न होने दें और ये आई वाइब्रेशनल स्टेट हालत आपके लिए वो दुनिया बनाएगी जिसके लिए आप कोशिश करते हैं सब कुछ अंदर से आता है चट्टा सूल आप कभी अकेले नहीं रहे हैं आपकी रूह हमेशा आपके साथ है आपके अलावा कोई भी आपके तजुर्बात और आपके फैसलों को पूरी तरह समझ नहीं सकता मालूम करें कि आप वाकई कौन हैं, आपने ऐसा क्यों किया और माजी में ऐसा क्यों नहीं किया अपने आप को मत डांटें क्योंकि जब से आपने ये किया है इसका मतलब है कि आप उस वक्त कुछ मुख्तलिफ नहीं कर सकते थे अपने आप को कबूल करें माफ़ करें और किसी चीज़ के लिए इल्ज़ाम न लगाएं और फिर कोई और या कोई चीज़ आपके अंदरूनी सकू को खराब नहीं कर सकती किसी पर कुछ साबित न करें अपने रूह के मुताबिक जिंदगी गुजारें सातवां हसूल किसी चीज़ पर यकीन करने का मतलब इस अक़ीदे के मुताबिक ज़िंदगी गुजारना है मालूम करें कि आप कौन हैं उ आर यू और इस इल्म के मुताबिक ज़िंदगी गुजारें अपने आप को फैशन के मुताबिक न चुकाएं या दूसरे कैसे सोचते हैं कि आपको नजर आना और अमल करना चाहिए अपने ख्वाबों की पैरवी करें और मनतकी तौर पर ये समझने की कोशिश न करें कि जिंदगी इस तरह क्यों काम करती है आप अपने अंदर की हर चीज़ को काफी अरसे से जान चुके हैं अपने आप को अपनी रूह की आवाज़ सुनने की इजाज़त दें और ये आपको सही रास्ता दिखाएगा अपने आप हाँ के साथ ईमानदार रहो सबसे अहम चीज यही है हाथवॉँ हसूल आसान तरीका का हमेशा वो नहीं होता जिसकी आपको तलाश है आपके रास्ते में रुकावटों का हमेशा ये मतलब नहीं होता कि आपको वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं है बाजत हमें रुकावटें दी जाती हैं ताकि हम इन पर काबू पाकर मजबूत हो जाएं मत डरो कि आपके ख्वाब का रास्ता आपकी पसंद से कहीं ज़्यादा मुश्किल होगा जी हाँ रास्ते में मुश्किल हो सकता है लेकिन वो लम्हा कितना प्यारा है जब आप हर चीज़ से गुजर चुके हैं और जीत चुके हैं और अगर आपको यकीन है कि आप क्या चाहते हैं तो आपके आसपास की हर चीज़ इसके लिए बेहतरीन तरीके से काम करेगी और शायद आपको इससे भी ज़्यादा मिलेगा जिसकी आपने उम्मीद की थी बहरहाल किस्मत बहादुरों का साथ देती है नवा हसूल आपको ज़िंदगी से जो मिलता है वो इसके बराबर है जो आप इस दुनिया को देते हैं अगर आप एक मिलियन कमाना चाहते हैं तो एक मिलियन के फायदा देना शुरू करने पर गौर करें इंतजार करने और कायनात से आपको कुछ देने के लिए कहने के बजाय सोचिए कि आप इस दुनिया को क्या दे सकते हैं और क्या देना चाहिए हो सकता है आप एक तवील अरसे से एक मुकम्मल बर्तन यानी बेजान रहे हो लेकिन आप इस चीज को अपने अंदर रखते हैं हब एक ही मती को उंडेलना शुरू करें और लोगों के साथ इसका इश्क करने का वक्त है और शायद यही आपका मिशन दावत और मकसद है। और अगर आप हाँ कुछ भी कुर्बान करने कुछ देने और कुछ बांटने के लिए तैयार नहीं है तो शायद आप जो चाहते हैं वो भी आपके लिए इतना अहम नहीं है तो देना सीखें देना दसवां हसूल ज़िंदगी वो है जो हमारे साथ होती है जब हमारे पास मुकम्मल तौर तो पर मुख्तलिफ़ मंसूबे होते हैं यकीन मंसूबे और है मामला दूर नहीं होंगे लेकिन अपने बारे में याद रखें अपने साथ तन्हा रहने के लिए अपने दिन का कुछ हिस्सा ले लें और अपने रू से पूछना तुम क्या चाहते हो मनसूबाबंदी बहुत जरूरी है लेकिन चीजों की मनसूबाबंदी करते वक्त अपने बारे में याद रखें ये वाकई बहुत अहम है कुछ वक्त अपने आप को दे दें यार वहां असूल आप जितना ज्यादा हर चीज को कंट्रोल करना चाहेंगे इतना ही कम आप कर पाएंगे अगर आप खुदा की मदद हासिल करना चाहते हैं तो इसे अपने मनसूबों के बारे में बताएं हकीकत है हम अपनी मर्जी के मुताबिक अपनी ज़िंदगी के मंसूबे बंदी कर सकते थे और कोने के आस पास संतरियों वाला एक ट्रक हमारा इंतज़ार कर रहा है और जिस लम्हे से हम मिलेंगे तमाम मंसूबे ख़त्म हो जाएंगे क्योंकि जब हमारे यहाँ संतरियों का ट्रक हो तो क्या मंसूबे हो सकते हैं मंसूबा बनाए लेकिन तब्दीली के लिए तैयार रहें जिंदगी आपको जो कुछ भी दी दी है इसे शुक्रगुजारी के साथ कबूल करें बहरहाल बाज़ बाज़ात हमें बेहतरीन देने के लिए हमसे अच्छाई ली जाती है और हम दुनिया पर यकीन नहीं करते इस छोटी सी चीज़ को पकड़े रहते हैं जो तवील अरसे बड़ी और खूबसूरत चीज़ से बदल सकता था जिंदगी जो भी हम पर डाले शुक्रिया और कबूल करें आराम करना सीखें कभी कभी हमें अपने आप को पुरस्कून करने के लिए सिर्फ सांस छोड़ने और तोफ़ करने की जरूरत होती है अपने एनर्जी टैंक को भरें फितरत में वक्त गुजारें जानवरों या दोस्तों के साथ शॉपिंग पर जाएं या दरिया के किनारे सिर्फ आप जानते हैं कि आपको अपनी टैंक को तोानाई से कैसे भरना है महसूस करें कि सूरज की किरणें आपके चेहरे को किस तरह ठकराती हैं, कैसे हवा आपके बालों को उड़ा देती है आसमान आपको किस तरह देखता है बादलों की शिकल में निशानियां कहता है ये देखना सीखे कि दुनिया आपको क्या कहती है और फिर आपको बहु भी पता चल जाएगा कि सच कहाँ है इसी